ये देखिए, ये MAPT है। ये पाइप टूट गया था तो इसको छुड़ाने के लिए हम इसको काट दिए हैं। काट कर इसको गर्म पानी में डालेंगे। गर्म पानी में डालने से पहले इसको उठाने के लिए मैं ये तार बांध दिया इसमें, और इसको गर्म पानी में डालेंगे। अभी कुछ देर गर्म हो जाएगा, फिर इसको नोक प्लायर की मदद से और पेचकस हथौड़ी की मदद से इसको किसी तरह उसको टूटे हुए पार्ट को पकड़ के खींचेंगे तो ये बाहर निकल जाएगा। फिर बाहर निकाल कर मैं आपको दिखाता हूँ। गरम कर लेंगे अच्छे तरह से। कुछ समय जब गर्म हो जाएगा तो पकड़ लेंगे और इसको नोक प्लायर की मदद से अच्छे तरीके से इसको ऐसे, देखिए ऐसे इसको छुड़ाएंगे, फिर गर्म पानी में इसको सीधा कर लेंगे। देखिए इसको गर्म पानी करके इसको छुड़ा लिए हैं और इसको निकाल देंगे पेचकस और ये नोक प्लायर की मदद से। और ये जो आपको टेढ़ा दिख रहा है इसको फिर अभी गर्म पानी में डाल देंगे। गर्म पानी में डालने के लिए फिर वही इस तरह बाहर फंसा लेंगे कोई, और इसको गर्म पानी में डाल देंगे। कुछ समय तक गर्म होगा तो वो अपना शेप ऑटोमेटिक शेप ले लेगा और फिर आप जुगाड़ से अपना पैसा बचा सकते हो। ये देखिए गर्म होने के बाद वो अपना शेप ले लिया होगा, उम्मीद है। ये देखिए प्रॉपर राउंड में आ गया है, राउंड शेप में गर्म होके। थोड़ा सा और गर्म कर लेते हैं, फिर बंद कर देंगे उसको। प्रॉपर राउंड शेप में वो आ जाएगा और जो भी गम लगा है उसको घिस लेंगे थोड़ा सरेस पत्र की मदद से। और ये गर्म पानी कोई पिए ना, इसको फेंक दें। ये देखिए इसको मैं छुड़ा दिया हूँ काट कर, और इसको अच्छा तरह से सफाई कर लेंगे। ये सैंड पेपर से खींच के ये छुड़ा लेंगे गम और आसानी से फिट कर देंगे।